नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ और प्रार्थना भी कि आप सभी स्वस्थ रहें। परंतु सच्चाई तो यही है कि मानव शरीर हो या ज़िंदगी, दोनों में ही परेशानियाँ और बीमारियाँ आती और जाती रहती हैं। ऐसे ही एक गंभीर समस्या के समाधान को लेकर मैं रोहित अपने इस हेल्थ चैनल गॉड गिफ्ट ट्रीटमेंट में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। जी हाँ, खांसी ज़ुकाम, ये दोनों समस्याएं ऐसी हैं कि अक्सर लोग इनको बीमारी मानते ही नहीं और बेहद आसानी के साथ नज़रअंदाज कर देते हैं, और इस लापरवाही की उन्हें भविष्य में बहुत ही भारी कीमत चुकानी पड़ती है, जिसकी वजह से अस्थमा, टीबी, फेफड़ों का सिकुड़ना एवं पूरे मानव शरीर की शक्ति का ह्रास भी हो जाता है। तो आइए सबसे पहले ये जानें कि यह बीमारी होती क्यों है। इस रोग के शरीर में उत्पन्न होने के दो प्रमुख कारण हैं, एक प्राकृतिक, दूसरा अप्राकृतिक, यानी नेचुरल और अननेचुरल। प्राकृतिक कारणों की माने और वैज्ञानिकों के अनुसार यह रोग मानव शरीर की एक सुरक्षा प्रणाली है, जिसके तहत हमारी बॉडी अपने अंदरूनी संवेदनशील अंग जैसे फेफड़ों और श्वास नलिकाओं की सफाई के लिए उसमें मौजूद बलगम, धुआं और धूल के कणों को हटाने के लिए यह प्रक्रिया अपनाती है। और अप्राकृतिक कारणों में हमारी अपनी लापरवाही, स्वाद के वशीभूत होकर ज़्यादा केमिकल युक्त जंक पदार्थों का सेवन, ज़्यादा ठंडा इस्तेमाल करना, खट्टे पदार्थ इस्तेमाल करना, इस वजह से भी ये समस्या शरीर में उत्पन्न हो जाती है। अब यह पता लगाना काफ़ी कठिन है कि यह समस्या नेचुरल है या अननेचुरल, तो हमें इन सब कारणों में नहीं पड़ना, सिर्फ इलाज पे ध्यान देना है। जब भी यह समस्या किसी भी व्यक्ति के साथ पेश आए तो वह इमीडिएट इसके इलाज पे ध्यान दे। इसके इलाज के लिए हमें सिर्फ 3 वस्तुओं की आवश्यकता है, जो कि आपको आपके घर में ही मिल जाएंगी। 100 ग्राम अदरक, दूसरे 50 ग्राम पुराना गुड़, और तीसरे नंबर पे है ये 10 दाने लौंग के। इसके बनाने की विधि बिल्कुल आसान। सबसे पहले 100 ग्राम अदरक को छील के उसको मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए। यदि मिक्सी किसी के पास अवेलेबल नहीं है तो उसको वह चकले बेलने पे या सिलबट्टे पर भी पीस सकता है, परंतु इस बात का ध्यान रहे अदरक का रस बहना नहीं चाहिए, उसको संभाल लें। 50 ग्राम गुड़ को भी पीस लें और 10 दाने लौंग हैं, इनको भी अलग अलग पीस लें। तत्पश्चात इन तीनों चीज़ों को एक फ्राई पैन में डाल के थोड़ा सा पानी डाल के 5 से 7 मिनट धीमी आंच पे ब्राउन होने तक पकाएं। यह देखिए दोस्तों, अब ये आपकी दवा तैयार हो चुकी है। इसके सेवन की विधि बिल्कुल आसान। ½ टीस्पून दिन में 3 बार खाना खाने के बाद 1 कप गर्म पानी के साथ इसको आपने सेवन करना है। 2 से 3 दिन लगातार इस्तेमाल करने के बाद ये तकलीफ़ में आपको 80% तक का आराम मिल सकता है। 5-6 दिन इस्तेमाल करने के बाद आपकी सेहत बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगी। इस दवा को 5 वर्ष से छोटे बच्चों को बिल्कुल ना दें। पित्त के रोगी इसे इस्तेमाल ना करें। लो बीपी के व्यक्ति इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हाई बीपी के मरीज इसे यूज़ ना करें। शुगर के पेशेंट भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, परंतु गुड़ की मात्रा को आधा करके। सैकड़ों साल पुराना ये नुस्खा मुझे मेरे गुरुओं द्वारा बताया हुआ और मेरा हज़ारों लोगों पर आजमाया हुआ एक 100% कामयाब नुस्खा है। इसको इस्तेमाल ज़रूर करें और अपनी तकलीफ़ से निजात पाएँ और भविष्य में होने वाले शारीरिक भारी खतरे से भी अपने आप को बचाएं। यदि आप लोगों ने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ऐसा करके आप किसी न किसी व्यक्ति का भलाई कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज की सेवा में सिर्फ इतना ही। बहुत ही जल्द दोबारा मुलाकात होगी आपकी ही मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।